राम राम जी। सरोज मारवाड़ी रसोई में थारा स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी सर्दी जुकाम के लिए एक नुस्खा लेके आई हूँ। केवल 3 चीज़ा से बने हुए हो। एक तो अदरक को टुकड़ो लियो है, 10-15 काली मिर्च ली है, देसी देसी मधुमक्खियों को शहद है। कि मैं ग्रामीण क्षेत्र से हूँ तो हमारे बाहर गाँव का मायने ये शहद ही मिल जाए आसानी से। मार्केट से लाने की जरूरत को नहीं। अगर आपका नहीं हो तो आप मार्केट से हनी पतंजलि को आप शहद लियास को हो। ये देखो, ये शुद्ध देसी मधुमक्खियों को शहद है। तो ये कांच की कटोरी लेनी है कि इसका नाम बा कांच का बर्तन में ही बनावा। अगर कांच को ना हो तो स्टील का बर्तन में भी बना सका, पर प्लास्टिक की जो कटोरियाँ वहाँ में नहीं बनाना चाहिए। तो ये अदरक का टुकड़ा ना पा इनमें कद्दूकस कर लिया। मिक्सर जार में थोड़ो मोटो मोटो की को रस निकालांगा। अब आप को आप रस निकालांगा, जो भी जितनो निकले बितनो सही है। पर पूरा आप डालांगा को नहीं, क्यों अपन 1-1.5 चमची में अपन बनाना है। और शाम की सोती टाइम पर अपन ये नुस्खो लेके सोना है। पुरानी से पुरानी खांसी में बहुत ज़्यादा फायदा मिल रहा है मैं, क्यों मैं घर पर ही चीज़ न अपनाऊँ। हाँ, तो ये 3 चम्मच शहद ली हूँ मैं। और 3 चम्मच का मायना, अगर 3 चम्मच को नुस्खो बनाऊंगा तो अपन 1.5 चम्मच ही अपन अदरक को रस डालांगा। और अगर 1 चम्मच को बनाऊंगा तो आप आधो चम्मच ही, जिससे के बराबर सही बिठे हो। अने अच्छे से मिलाऊंगा। और फिर आप जो आप काली मिर्ची ने कुटी है बाना में डालांगा। ये देखो, ये सारी काली मिर्ची 15-20 काली मिर्ची आप अभी ने कूट ली। अरे कमाई मिक्सर ने मिला लिया चमची की सहायता से। रात न सोती टाइम पर ही न 1 चम्मच से अगर 5-4 दिन के लिए अगर रखा तो आप इनमें कटोर में रख सका। कांच की में कोई नुकसान को नहीं, कुछ भी खराबी को नहीं करे। और 1-1 चम्मच रात न सोती टाइम पर आप पान ले लिया। और पानी नहीं पीना चाहिए। तो पुरानी से पुरानी खांसी में बहुत फायदा मिल लगो। तो ये बेरो नुस्खो थे करके ज़रूर